फाइनली पोको F1 के लिए रिलीज हो ही गया है MIU10 का ओपन ग्लोबल बीटा वर्जन 8.9.13, जिसे आप अपडेटर के थ्रू अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको कि फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही TWRP कस्टम रिकवरी इंस्टॉल करने की। हमने उसको इंस्टॉल कर लिया, तो मैं आपको बताऊंगा इसमें क्या क्या चीज़ें काम कर रही हैं, क्या आपको बग्स मिले हैं और क्या क्या चीज़ें फिक्स की गई हैं। तो चलिए देखते हैं। तो जैसे कि देख पा रहे हैं, हमारे पास जो है Xiaomi का पोको F1 फ़ोन है, जिसके हमने आज 8.9.13 जो MIU10 का जो ग्लोबल ओपन बीटा वर्जन है, जो कि क्लोज से बाहर आ चुका है, यानी ओपन सबके लिए है, पब्लिक के लिए है, वो रिलीज़ हो चुका है और हमने इसको इंस्टॉल कर लिया। मैं आपको सेटिंग्स में एक बार दिखा देता हूँ जाके इसकी अबाउट फ़ोन सेक्शन में। ये देखिए सिस्टम अपडेट पे आप देख पा रहे होंगे 8.9.13 इसको हमने अपडेट कर लिया। इसमें क्या आपको न्यू मिलता है मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके जो चेंज लॉक्स होते हैं वर्ड्स न्यू में साफ साफ मेंशन किया है fix the issue of low and distorted headphone output sound while playing PUBG, and second fix the issue of OK Google not working। तो यानी कि दो मेजर इशू जो पीछे काफ़ी दिनों से काफ़ी लोग ट्विटर पे रिपोर्ट करते कि PUBG में साउंड की जो प्रॉब्लम थी कि साउंड काफ़ी लो थी आउटपुट उसका, वो इन्होंने एक चीज़ फिक्स किया है। और सेकंड थी जो OK Google जो आपका असिस्टेंट होता है गूगल का, वो काम नहीं कर रहा था ठीक तरीके से, उस चीज़ को फिक्स किया है। तो ये तो बात हो गई फिक्स की। अब बात करते हैं और क्या क्या चीज़ें में आपको देखने को मिली, कुछ मेजर चेंजेस हुए हैं, कुछ और चीज़ें देखने को मिली। तो सबसे पहले बात करते हैं क्विक सेटिंग टॉल्स। जो है क्विक सेटिंग टॉल्स नॉर्मली आपको ऐसे मिलेंगे जो MIU10 में होते हैं ऑलरेडी। कैमरा आपको वही एज इट इज़ मिलता है, आपको AI सपोर्ट मिलता है, पोर्ट्रेट मोड मिलता है उसके अंदर, ठीक तरीके से काम कर रहा है। जो कि वीडियो के अंदर आपको 4K रिकॉर्डिंग अभी भी मिल रही है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए वीडियो क्वालिटी में आपको 4K रिकॉर्डिंग 30 FPS से मिलती है और साथ ही 1080p पे आपको ये रिकॉर्डिंग मिलती है। तो मोस्टली हर चीज़ें काम कर रही हैं। सेटिंग पैनल का आपको मैं लुक दे देता हूँ थोड़ा सा, आपको कैसा उसमें क्या क्या चीज़ें हैं। आपको देखिए आपको सारी चीज़ें वही दिखेंगी जैसे अबाउट फोन, सिस्टम्स, एप्स, अपडेटर, सिक्योरिटी स्टेटस। तो पहले एक बार अबाउट फोन में और चलते हैं और देखते हैं क्या क्या इसके अंदर न्यू आया है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं मॉडल नंबर पोको F1 है, 8.10 है इसका पोजीशन जो एंड्रॉइड 8 ओरियो पे है। सिक्योरिटी पैच लेवल जो है आपको इसमें 1 अगस्त का मिल रहा है 2018 का, जो कि अभी सितंबर का नहीं मिला है इसको अभी तक। और MIU10 का ग्लोबल बीटा वर्जन है 8.9.13। तो अगर आप MIU9 यूज़र हैं और MIU10 का अपडेट करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, एक नीचे जिप फाइल दे रखी है जो लेटेस्ट MIU ग्लोबल बेटा है 8.9.13 की, उस जिप फाइल को आप डाउनलोड कर लेंगे और अपने अबाउट फ़ोन सेक्शन में जाएंगे, सिस्टम अपडेट पर जाएंगे और फाइल को यहाँ से मेनू पर जाके चूज़ अपडेट पैकेज करके अपने फाइल मैनेजर से सेलेक्ट कर लेंगे और उसको अपडेट कर लेंगे। जब फर्स्ट टाइम वो गेटिंग इन्फो कर रहा होगा आपको कैंसिल नहीं करना है। तो उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जब गेटिंग इन्फो कर रहा होगा उसके बाद आपको एक मैसेज आएगा कि अपडेट एंड रीबूट पर उस, और एक मैसेज और आता है कि सारा का सारा डाटा आपका डिलीट हो जाए। यस, तो MIU9 से जब MIU10 पे आप स्विच करेंगे तो आपका सारा डाटा डिलीट हो जाएगा। तो बैकअप आपके लिए मस्ट है, बैकअप आपको लेना ज़रूरी है। अगर उस दौरान गेटिंग इन्फो के दौरान अगर आप बाद में जाके सोचते हैं कि नहीं मैं बैकअप लूँगा बाद में और उसको कैंसिल कर देते हैं, तो वो फाइल जो बाद में फ्लैश नहीं होगी। आपको वो फाइल को डिलीट करके फिर से डाउनलोड करना पड़ेगा 1.6 GB के अराउंड का जो फाइल है, और फिर से उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो ये तो हो गया इंस्टॉलेशन प्रोसेस। डुअल वोल्ट ठीक तरीके से काम कर रहा है, 4G अपना जियो का सिम भी ठीक तरीके से काम कर रहा है, कॉलिंग वगैरह में कोई इशू नहीं है। अब बात करते हैं मेजर जो चीज़ें जो मैंने नोटिस की हैं, कुछ बग्स वगैरह, वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे मेजर जो चीज़ मैंने इसके अंदर नोटिस की है कि इसके अंदर नेटफ्लिक्स ऑलरेडी इंस्टॉल था। जब मैंने इसको अपडेट किया तो मुझे नेटफ्लिक्स पे एक मैसेज आया अपडेट। मैं नेटफ्लिक्स को जैसे ओपन किया तो नेटफ्लिक्स के लिए कोई अपडेट आया था। जैसे ही मैंने इसको ओपन किया तो गूगल प्ले स्टोर में उसने मना कर दिया कि नो दिस ऐप इज़ नॉट सपोर्टेड फॉर योर डिवाइस। तो मैं आपको दिखा देता हूँ गूगल प्ले स्टोर पे अभी भी सर्च करके कि आपको नेटफ्लिक्स जो है वहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा। ये देखिए नेटफ्लिक्स आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। उसी तरीके से जो गेम है असफॉल्ट 9 वो भी आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। मैं दिखा देता हूँ आपको गेम स्टोर पे नहीं मिलेगा वो। ये देखिए आपको देखने को नहीं मिलता। एक बार हम गूगल के सर्च करके देखते हैं और क्या एरर आता है। ये देखिए असफॉल्ट गेम हमने खोल रखा है यहाँ पे गूगल सर्च पे। इसको प्ले स्टोर पे ओपन करने की कोशिश करते हैं, साफ साफ मेंशन किया हुआ है योर डिवाइस इज़ नॉट कंपेटेबल विथ दिस वर्जन। यही एरर मुझे नेटफ्लिक्स में भी आया, बट नेटफ्लिक्स में ये हुआ कि नेटफ्लिक्स में जो आपका ऐप स्टोर है MI का, उसमें जाके जब आपको ओपन करते हैं तो यहाँ से मैंने इसको अपडेट कर लिया। तो देख पा रहे होंगे यहाँ से अपडेटेड है, मुझे ओपन का मैसेज आ रहा है, मैं ओपन करता हूँ और ये जो है ओपन हो जाता है, उसमें कोई इशू नहीं। फर्स्ट टाइम में जो किया था मैंने तब उसमें थोड़ा सा इशू आया था कि नहीं अपडेट करो, तो अपडेट गूगल प्ले स्टोर पर नहीं हुआ था। अब उसका रीज़न क्या है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अब गूगल प्ले स्टोर के सेटिंग्स पे जाएंगे, देखिए तो नीचे डिवाइस सर्टिफिकेशन
अनसर्टिफाइड लिखा है। ये इशू है जिसकी वजह से कुछ गेम है सर्टिफाइड गेम जैसे आपका S9 हो गया और नेटफ्लिक्स वगैरह, वो ठीक तरीके से इसमें काम कर रहे हैं, बट सिर्फ आप जो है उसको डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं गूगल प्ले स्टोर से, आपको शो नहीं करेगा गूगल प्ले स्टोर के अंदर। आपको या तो MI स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा या फिर कोई APK बाहर से डाउनलोड करके इंस्टॉल करना पड़ेगा। और काफ़ी लोग कह रहे थे कि इंस्टाग्राम नहीं चल रहा है, इंस्टाग्राम बिल्कुल ठीक तरीके से चल रहा है, उसमें कोई इशू नहीं है। वो आपको मैं लॉन्च करके एक बार दिखा देता हूँ इंस्टाग्राम। ये देखिए, इंस्टाग्राम में कोई इशू नहीं है, इंस्टाग्राम हमारा ठीक तरीके से लॉगिन हो गया है, उसमें हमको कोई इशू नहीं है। और साथ ही साथ मैं कोई बेंचमार्क स्कोर दिखाता हूँ, उसको बेंचमार्क स्कोर क्या है। बेंचमार्क स्कोर मिलता है 285842, जो कि ठीक ठाक स्कोर है पोको F1 फ़ोन के लिए। बाकी चीज़ें सब ठीक से काम कर रही हैं, ऊपर आप आइकन्स वगैरह देखते हैं सब ठीक से काम कर रहे हैं। अभी भी जो है पूरी तरीके से आपको जो स्टेटस बार पर जो आइकन्स मिलने चाहिए वो भी नहीं मिले हैं। बाकी ब्लूटूथ वगैरह आपको सारे ड्रॉप डाउन करके देखने पड़ते हैं। अब बात करते हैं पबजी गेम ठीक तरीके से काम कर रहा है। नॉच में क्या प्रॉब्लम आ रही है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। पबजी गेम में एक बार हम पबजी गेम को लॉन्च करते हैं, तो ये देखिए पबजी गेम हमने लॉन्च किया है। मैं आपको दिखाऊंगा ग्राफिक कौन से मोड पे चल रहा है और किस मोड तक आप इसमें खेल सकते हैं। तो ये देख पा रहे होंगे पबजी का जो ग्राफिक वाला पेज है, आप देख पा रहे हैं इस पे HDR मोड तक हम खेल सकते हैं, फ्रेम रेट आप हाई या अल्ट्रा पे भी खेल सकते हैं। अब इशू क्या है मैं आपको बताता हूँ। साउंड वगैरह तो ठीक हो गई है, मुझे साउंड में इतना नहीं, मैं पबजी इतना खेलता नहीं हूँ, कोई मैं इतना गेम खेलता नहीं हूँ। देखिए आपको ना काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे नॉच पे दिक्कत आ रही है। जो नॉच है काफ़ी सारा स्पेस जो है आपके गेम का खा जा रहा है। चाहे आप इसका पोजीशन भी एंगल पोजीशन भी चेंज कर लेते हैं फ़ोन का, तब तो ठीक हो जाता है, बट इस साइड में भी वही प्रॉब्लम आती है कि नॉच यहाँ पे रहता है। मैंने हाइड नॉच करके जो ऑप्शन मिलता है फुल स्क्रीन डिस्प्ले के आपके पेज पे सेटिंग पे, वो भी करके देखा, तब भी आपको गेम के अंदर नॉच देखने को मिल रहा है। तो ये एक इशू है, काफ़ी सारे लोग रिपोर्ट कर रहे हैं कि यहाँ से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है नॉच में, क्योंकि आधी चीज़ें जो हैं पबजी गेम की देख पा रहे होंगे आप, थोड़ी सी कुछ चीज़ें जो है यहाँ से कट आउट हो जा रही हैं नॉच की वजह से। तो ये थोड़ा सा कुछ इशू देखने को मिला, बाकी सारी चीज़ें ठीक काम कर रही हैं। गूगल तेज के एप्लीकेशन वगैरह सारे मैंने डाउनलोड करके देखे हैं, ओला उबर वगैरह बैंकिंग एप्लीकेशन वो ठीक काम करें। सिर्फ नेटफ्लिक्स और S9 गेम जो है वो गूगल प्ले स्टोर में शो नहीं कर रहा है। अगर आपको भी ऐसा कोई इशू मिलता है तो आप MI के स्टोर से उसको अपडेट कर सकते हैं, जहाँ से मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। हाँ, गेम आपको नहीं मिल रहा है, नेटफ्लिक्स मैंने वहाँ से अपडेट जरूर कर दिया है। अब मैं गूगल तेज की जो एप्लीकेशन है गूगल पे उसको लॉन्च करता हूँ। तो ये देखिए गूगल पे जो है वो ठीक तरीके से काम कर रहा है, उसमें कोई इशू नहीं है। तो जो कुछ छोटी मोटी चीज़ें जो मैंने आपको सारी की सारी बता दी हैं, बेंचमार्क स्कोर मैंने आपको दिखा दिया, जियो का सिम ठीक तरीके से काम कर रहा है, वोल्ट फीचर सारे ठीक काम कर रहे हैं। सिर्फ 2 इशू जो मुझे लगे हैं वो काफ़ी सारे लोगों को भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि नेटफ्लिक्स और जो S9 गेम है आपका वो आपको गूगल प्ले स्टोर पर नहीं मिल रहा है। तो अगर आपको इसका अपडेट का लिंक चाहिए और आने वाले कोई भी अपडेट्स के बारे में आपको जानना है, तो मैंने नीचे एक टेलीग्राम का जो ऑफिशियल चैनल है इनका, उसका लिंक मेंशन कर दिया, आप उसको ज्वाइन कर लें एक बार, ताकि आपको वहाँ पे सारे के सारे अपडेट मिल सके। तो उम्मीद है सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई। आपको कोई भी डाउट लगता है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आपके क्वेश्चंस की रिप्लाई करने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।